हमारी बात मनीष भाई साहब से हुई और मेरे को 4-5 साल से कफ की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा थी और मैं बहुत दिखाया डॉक्टरों को, मेरे को कोई आराम नहीं मिला और जिससे कफ इतना ज़्यादा निकलता मेरा शरीर सांवलापन हो जाता था और कमज़ोरी बहुत ज़्यादा महसूस होती थी। मनीष भाई ने कुछ घरेलू उपाय करने के लिए बोले और मैंने कहा ठीक है कर लेंगे और मैंने किया। उन्होंने बताया कि गुड़ 1 टुकड़ा और लहसुन के 1 कली और अदरक, 2 काली मिर्च और 2 लौंग, अजवाइन आधा चम्मच चबा चबा के सब मिला के खाना है और मैंने खाया 3 दिन लगातार। और उसके बाद मनीष भाई बोले थे कि अगर आराम आपको लगता है तो मेरे को बताइएगा। फिर मैंने 3 दिन बाद मनीष भाई को बताया कि थोड़ा आराम है 50% हमें। बोले ठीक इसको 1 हफ्ते तक और रखिए, आपको बिल्कुल आराम हो जाएगा और उसके साथ आप गौमूत्र का अर्क लीजिए और 2 टाइम इसका प्रयोग करिए। मैंने किया, आज मेरे को बहुत आराम है और इसलिए मनीष भाई का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ। जो मैं बहुत दिन से परेशान था, अब मेरे को बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। मनीष भाई जी का धन्यवाद। अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो।